अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ हसनैन फ्रॉम अल रहीम मोटर्स शदाब साहिवाल। आज मैं अपने सारे दोस्तों के लिए लेके आया हूँ टोयोटा विट्स 2018 मॉडल है और 2021 की रजिस्ट्रेशन है। गाड़ी बहुत ही आउट क्लास कंडीशन में है, ब्रांड न्यू गाड़ी है जी। और ये बर्च जैसे कि आपको मैं दिखा रहा हूँ, टोटल जेन्युइन पेंट में गाड़ी है। 4.5 ग्रेड की गाड़ी है जी और फर्स्ट ओनर कार है। गाड़ी की जो माइलेज है जी वो तकरीबन 8900 के राउंड अबाउट चली हुई है। और ये अंदर से रूम इंटीरियर जैसे कि आप चेक कर सकते हैं, मतलब सीट्स इसकी होगी, इसका मतलब रूम इंटीरियर हो गया, स्टीयरिंग हो गया, ये बहुत ही आउट क्लास कंडीशन है। और टायर भी इसके बिल्कुल ब्रांड न्यू है, कहीं से कोई स्क्रैच नहीं है, किसी किस्म का कोई इशू नहीं है। गाड़ी बहुत ही आउट क्लास कंडीशन में है। किसी बाइक ने अगर लेनी हो तो मुझसे वो रब्ता कर सकते हैं। अल रहीम मोटर्स, मेन कैनाल रोड, शराब टाउन, साहिवाल।